नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप खर्राटे से है परेशान तो ये जबरदस्त घरेलू तरीके दिलाएंगे छुटकारा। दोस्तों, कई लोगों को खर्राटे आते हैं और वे इस समस्या से परेशान रहते हैं। कुछ लोग इस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन खर्राटों को हल्के में न लें, क्योंकि ये स्लीप एपनिया जैसे डिसऑर्डर या किसी दूसरी गंभीर समस्या का संकेत हो सकते हैं। इसलिए केवल नाक को दबाने या नोज स्ट्रिप्स लगाने से ही इस समस्या का हल नहीं है। एक स्वस्थ शरीर के लिए सुकून की नींद सबसे जरूरी होती है, लेकिन कई बार नींद में जोर जोर से खर्राटे लेने वाले तो सो जाते हैं, तो उन्हें पता ही नहीं होता कि आसपास वालों पर क्या गुजरती है। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं तो अपनाइए घरेलू टिप्स। नंबर 1 है करवट लेकर सोएं। दोस्तों, अगर आप पीठ के बल सोते हैं तो इस मुद्रा में आपके गले और जीभ पर ज्यादा दबाव बनता है और खर्राटे आने की आशंका बढ़ जाती है। इसे दूर करने का सबसे सरल उपाय है आप करवट लेकर सोएं। नंबर 2, पेपरमिंट ऑयल। पेपरमिंट ऑयल नाक के पैसेज को खोलने और गले के मोटे टिश्यूज को सिकोड़ने में मदद करता है। इससे खर्राटों को रोकना आसान हो जाता है। ऑयल की 2 से 3 बूंदें हाथ में लेकर या रुमाल में रखकर रोजाना सूंघें। भाप लेने के लिए भी इस ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 3, मेथी दाने। दोस्तों, मेथी में फाइटोन्यूट्रिएंट के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। यह आपके पाचन को दुरुस्त करती है और पाचन का खर्राटों से सीधा संबंध होता है। इससे खर्राटों को कम करने में मदद मिलती है। इसके लिए रोजाना रात को आधा चम्मच मेथी पाउडर पानी के साथ पिएं। ऐसा हर दिन करने से धीरे धीरे खर्राटों की आवाज कम हो जाएगी और आपको इससे आराम मिलेगा। दोस्तों, इन्हीं सब उपाय को करने से आप खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, मेरी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक व कमेंट करें और मेरी नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।